ये भारत कंपनी का 85 वाट्स का एम्पलीफायर है। देखिए यहाँ पे प्रॉब्लम कैसा है। तो ये मैं ट्रांसफार्मर का वोल्टेज चेक करे, फ़िल्टरों पे भी पूरा वोल्टेज चेक करा। मैं समझा था वोल्टेज का कुछ प्रॉब्लम है या बोर्ड में सर्किट में प्रॉब्लम है। सब कुछ मैं चेक कर रहा था, लेकिन यहाँ पे जो प्रॉब्लम निकला था, ट्रांजिस्टर के बेस पे सिरेमिक का कैपेसिटर है, वहाँ पे प्रॉब्लम निकला था। वहाँ पे जो सिरेमिक का कैपेसिटर है वो सोल्डरिंग से हट चुका था, इसलिए ये प्रॉब्लम हमको देखने को मिला था। इस